बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अर्रहमान, खुदा जो निहायत मेहरबान। अल्लमल कुरआन, उसी ने कुरान की तालीम फरमाई। खलक़ल इंसान, उसी ने इंसान को पैदा किया। अल्लमहुल बयान, उसी ने उसको बोलना सिखाया। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बानिन वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। सूरज और चांद एक हिसाब मुकर्रर से चल रहे हैं और बूटियां और दरख्त सजदा कर रहे हैं। वस्समाअ रफ़अहा ववदअल मीज़ान, और उसी ने आसमान को बुलंद किया और तराजू कायम की। अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान वअक़ीमुल वज़्न बिल क़िस्ति वला तुख़सिरू